What is Alzheimer's disease? Alzheimer's is a slow, fatal disease of the brain affecting 1 in 10 people over the age of 65. No one is immune. The disease comes on gradually as two abnormal protein fragments called plaques and tangles accumulate in the brain and kill brain cells. They start here in the hippocampus, the part of the brain where memories are first formed. Over many years' time, the plaques and tangles slowly destroy the hippocampus, and it becomes harder and harder to form new memories. Simple recollections from a few hours or days ago that the rest of us might take for granted are just not there. After that, more plaques and tangles spread into different regions of the brain, killing cells and compromising function wherever they go. This spreading around is what causes the different stages of Alzheimer's. From the hippocampus, the disease spreads here to the region of the brain where language is processed. When that happens, it gets tougher and tougher to find the right word. Next, the disease creeps toward the front of the brain, where logical thought takes place. Very gradually, a person begins to lose the ability to solve problems, grasp concepts, and make plans. Next, the plaques and tangles invade the part of the brain where emotions are regulated. When this happens, the patient gradually loses control over moods and feelings. After that, the disease moves to where the brain makes sense of things it sees, hears, and smells. In this stage, Alzheimer's wreaks havoc on a person's senses and can spark hallucinations. Eventually, the plaques and tangles erase a person's oldest and most precious memories, which are stored here in the back of the brain. Near the end, the disease compromises a person's balance and coordination. And in the very last stage, it destroys the part of the brain that regulates breathing and the heart. The progression from mild forgetting to death is slow and steady and takes place over an average of 8 to 10 years. It is relentless and, for now, incurable. Helping your family, friends, and neighbors to better understand Alzheimer's will reduce stigma, improve care, and even help the fight for a cure. Hello, Sasrikal, Namaste, Assalamu Alaikum. Mera naam Atik Hassan hai. मैं अल्जाइमर सोसाइटी के लिए काम करता हूं और मैं डिमेंशिया से प्रभावित लोगों को सहायता और परामर्श देता हूं। मस्तिष्क जब अल्जाइमर रोग जैसी बीमारी से प्रभावित होता है तो पैदा होने वाले लक्षणों को डिमेंशिया शब्द से वर्णित किया जाता है। डिमेंशिया किसी को भी प्रभावित कर सकता है, अलग अलग समुदायों में, चाहे आप धार्मिक हो या न हो। ये पागलपन नहीं है, ये एक बीमारी है जिसने आपके मस्तिष्क को प्रभावित किया है, जिसके कारण आप विशिष्ट रूप से बर्ताव कर रहे हैं। यह एक बढ़ती हुई बीमारी है। याददाश्त संबंधी समस्याएं बढ़ती हुई उम्र का स्वाभाविक अंश नहीं है, लेकिन बढ़ती हुई उम्र में इनका होना अधिक आम है। याददाश्त खोना लोगों को कई तरह से प्रभावित कर सकता है। डिमेंशिया से प्रभावित जिन लोगों से मैं मिलता हूं, वे अक्सर संभ्रमित, अयुक्तिक और आक्रमणशील होते हैं। उन्हें याददाश्त संबंधी समस्याएं होती हैं और सामान्य चीजों को याद करने में उन्हें कठिनाइयां होती हैं, जैसे उन्होंने दवाई ली है या नहीं, क्या समय हो रहा है, उन्हें बाथरूम जाना है या नहीं। ऐसी ही सरल चीजें उनकी रोज की जीवन शैली को प्रभावित करती हैं। यह फिर उनके परिवारों को प्रभावित करने लगती हैं, जिनके लिए इसे संभालना कठिन हो जाता है। लेकिन चूंकि उनसे उम्मीद की जाती है कि वे अपने प्रियजनों का ध्यान रखेंगे, इसलिए वे प्रारंभिक चरणों में सहायता ढूंढना नहीं चाहते।
डिमेंशिया के साथ एक कलंक भी जुड़ा हुआ है। खुलकर इस रोग को स्वीकारने या विस्तृत समुदाय के सदस्यों से इस बारे में बात न कर पाने के कारण लोग कभी कभी अपने आप को बहिष्कृत और अकेला महसूस कर सकते हैं। इसलिए अक्सर लोग खुलकर अपने डिमेंशिया रोग को स्वीकारने से कतराते हैं। लेकिन निदान न करवाने और मदद एवं सहायता एवं परामर्श न प्राप्त करने के परिणाम ये हैं कि डिमेंशिया एक बढ़ती हुई बीमारी है और समय के साथ ये और खराब हो सकती है। मैं आपसे अनुरोध करता हूँ और आपको प्रोत्साहित करता हूँ कि जैसे ही आप अपने बर्ताव और याददाश्त खोने के पैटर्न में बदलाव देखें तो आपको अल्जाइमर्स सोसाइटी से, आपके जीपी से सहायता मांगनी चाहिए। उपलब्ध सेवाओं में उदाहरण के लिए व्यावसायिक थेरेपिस्ट शामिल है जो आपकी सहायक साधनों और वैकल्पिक उपायों से सहायता कर सकते हैं, जिससे कि आप अधिक से अधिक स्वाधीन जीवन बिता सकें। ऐसी विशेष होम केयर एजेंसियां और संस्थान हैं जिनके पास विशेषज्ञता और ज्ञान है, जिससे कि आपकी निजी देखभाल, खाना पकाने आदि में आपकी सहायता की जा सके। आपको इसमें अकेले गुजरने की कोई जरूरत नहीं है, सहायता और मदद उपलब्ध है। The genetics of Alzheimer's. Can you inherit Alzheimer's? Is it in your DNA? What role does genetics play in this mysterious and terrifying disease? These are difficult questions with less than perfect answers. Like everything connected to our bodies and minds, Alzheimer's does have a genetic component. Genes do play an important role, but that does not mean that genes actually cause the disease. Only a handful of families carry one of the three rare genetic mutations that will guarantee the onset of Alzheimer's. These mutations account for only 2-3% of Alzheimer's cases. It is highly unlikely that you are in this group. The rest of us face more uncertain risks associated with dozens of other genes, some of them already known, others not yet identified. Unfortunately, as far as we can tell, no person carries a genetic immunity to the disease. That's because genes rarely cause traits or diseases directly. Instead of dictating a predetermined outcome, genes interact with our bodies and environments. The foods we eat, the air we breathe, even our feelings and moods. Genes are like switches that get turned on and off all the time. This unpredictable interaction is part of what makes us so different from one another. Nature and nurture turn out to be inseparably intertwined. In recent years, scientists have identified several specific genes that seem to either increase or decrease people's risk of getting Alzheimer's disease. The next step for these researchers is to identify the rest of the relevant genes and then try to figure out what external factors turn them on and start the disease process. Then they can try to develop drugs that interfere with that process. This is not the only avenue for drug development, there are others, but sorting out the genetics may well play a pivotal role in stopping the disease. What about getting tested for these so-called Alzheimer's genes? As of now, there's no practical benefit. The results won't reveal an immunity, nor will they tell you that Alzheimer's is likely in your future. The hard truth is, we all face the risk of Alzheimer's as we grow older. And no matter what your genetic profile, the best way to lower that risk is the same. Eat a heart-healthy diet, try to reduce stress, and regularly exercise your body and your mind. अक्सर लोग पूछते हैं कि डिमेंशिया और अल्जाइमर्स में क्या फर्क है। उन्होंने डिमेंशिया शब्द सुना है और अल्जाइमर्स शब्द सुना है, पर इन दोनों के बीच में संबंध क्या है वो ये नहीं जानते। क्या ये एक ही बीमारी के दो नाम हैं?
क्या ये दो अलग अलग बीमारियां हैं या क्या एक लंबी सी बीमारी है जिसको शुरू में डिमेंशिया बोलें और बाद की अवस्था में जब वो बिगड़ जाती है ज्यादा तब अल्जाइमर्स बोलते हैं। वास्तव में ये तीनों गलत हैं। डिमेंशिया क्या है? डिमेंशिया किसी एक विशेष बीमारी का नाम नहीं है, ये एक लक्षणों का समूह है। ये लक्षण है याददाश्त का कमजोर हो जाना, बातचीत में दिक्कत होना जैसे कि सही शब्द न सूझना, हिसाब न कर पाना, योजना बनाने में और निर्णय लेने में दिक्कत, दैनिक कार्यों में दिक्कत, अरुचि, शक करना वगैरह वगैरह। ये सभी लक्षण मस्तिष्क की हानि के कारण हैं। और जब किसी व्यक्ति के सामान्य रोजमर्रा के जीवन में इन लक्षणों की वजह से दिक्कतें महसूस होने लगें तब डॉक्टर जो हैं डिमेंशिया का डायग्नोसिस देते हैं। परंतु डिमेंशिया शब्द जो है ये लक्षणों का समूह है, कारण क्या है इन लक्षणों का ये इस शब्द से स्पष्ट नहीं होता। ऐसी अनेक बीमारियां हैं जिनसे डिमेंशिया के लक्षण पैदा होते हैं। सबसे प्रमुख है अल्जाइमर्स, जो आम कारण है, सबसे आम कारण है डिमेंशिया का। परंतु और भी कई ऐसी बीमारियां हैं जैसे कि लुई बॉडी डिमेंशिया, नाड़ी संबंधी डिमेंशिया, फ्रंटोटेम्पोरल डिमेंशिया। जैसे कि पार्किंसंस के मरीज जो हैं उनमें से कईयों में बाद की अवस्था में डिमेंशिया के लक्षण नजर आते हैं। कभी कभी किसी व्यक्ति में एक से ज्यादा ऐसी बीमारी होती है जिससे डिमेंशिया के लक्षण पैदा होते हैं। उदाहरण है, किसी को अल्जाइमर्स भी हो सकता है और नाड़ी संबंधी डिमेंशिया भी हो सकता है, जिसको हम फिर मिक्स्ड डिमेंशिया बोलते हैं। मान लीजिए किसी को अल्जाइमर्स रोग है तो इस व्यक्ति के लिए हम कह सकते हैं इसको डिमेंशिया भी है और अल्जाइमर्स भी है। पर मान लीजिए किसी को लुई बॉडी डिमेंशिया है, अल्जाइमर्स नहीं है, तब हम कहेंगे कि इसको डिमेंशिया है और लुई बॉडी डिमेंशिया है परंतु अल्जाइमर्स नहीं है। डिमेंशिया और अल्जाइमर्स का संबंध याद रखने के लिए एक सरल तरीका है इस उदाहरण को देखना। हम सब जानते हैं कि बुखार एक लक्षण है और इसके अनेक कारण जैसे कि मलेरिया, टाइफॉइड, फ्लू, डेंगू, तो ये सब हैं बीमारियां और ये है लक्षण। और यदि किसी को बुखार है और मलेरिया की वजह से तो हम कहेंगे मलेरिया है और बुखार है, परंतु बुखार है इसका मतलब ये नहीं कि उसको मलेरिया है। उसको टाइफॉइड की वजह से भी बुखार हो सकता है, किसी अन्य कारण से भी हो सकता है। डिमेंशिया और अल्जाइमर्स का संबंध भी कुछ इसी प्रकार है। सन 2010 में प्रकाशित डिमेंशिया इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत में अनुमान है अल्जाइमर्स 50 से 75% डिमेंशिया केसेस के लिए जिम्मेवार है। पर हम देखते हैं कि अन्य कई रोग भी डिमेंशिया के लक्षणों के लिए जिम्मेवार हैं, जैसे कि नाड़ी संबंधी डिमेंशिया, लुई बॉडी, फ्रंटोटेम्पोरल और अन्य डिमेंशिया। हम डिमेंशिया और अल्जाइमर्स के बीच के संबंध के बारे में इसलिए भी चकरा जाते हैं क्योंकि प्रेस और अन्य मीडिया में कभी एक शब्द का प्रयोग होता है तो कभी दूसरे का, कभी कभी गलत प्रयोग भी होता है इन शब्दों का। पढ़ने या सुनने वाले को कभी लगता है कि एक ही प्रॉब्लम के दो नाम हैं और कभी लगता है ये फर्क हैं। पर अगर हम ये याद रखें कि डिमेंशिया लक्षण है, अल्जाइमर्स और अन्य बीमारियां इसका कारण है, तब हम चकराएंगे नहीं। अगर हम वापस जाएं अपने प्रश्न पे कि डिमेंशिया और अल्जाइमर्स में क्या फर्क है, तो आंसर स्पष्ट है, डिमेंशिया लक्षणों का समूह है और अल्जाइमर्स एक ऐसा रोग है जो इन लक्षणों का कारण है। Alzheimer's, the race to the cure. Alzheimer's scientists are racing to find a way to prevent or treat the disease before it steals another generation. And they may be getting close. They know they have to improve on the current drugs, which do help with some symptoms, but don't actually stop the disease. They think the best hope is to try to stop the formation of the Alzheimer plaques. These plaques are composed of sticky protein fragments called beta amyloid, formed by accident when a natural brain protein called APP somehow doesn't dissolve in quite the right way. Think of APP proteins as glass bottles
that need to be recycled after each use. But something goes terribly wrong. Just before they get melted down, the bottles are broken into sharp and sticky pieces, beta amyloid fragments, which then form into plaques. Many scientists think that if they can interrupt that process or clear away the beta amyloid, Alzheimer's disease will become a thing of the past. There are several possible ways to achieve this, and already a number of drugs are being tested for safety and effectiveness. They're also testing other common drugs to see if they might help with Alzheimer's. The problem is that all of these drug trials are extremely time-consuming and expensive. Because Alzheimer's develops so slowly, it takes a long time to see if a new drug is doing any good. You may be able to help. डिमेंशिया के मरीज अक्सर हमारी बात को समझ नहीं पाते और जब हम उनकी मदद करने की कोशिश करते हैं तब वे घबरा जाते हैं या उत्तेजित हो जाते हैं। प्रस्तुत उदाहरण में अम्मा को डिमेंशिया है और परिवार के सदस्य इस सच्चाई को जानने के बाद अम्मा की सहायता के लिए उचित तरीकों को अपनाते हैं। सुबह के 8 बज चुके हैं पर अभी तक अम्मा नाश्ते के लिए नहीं आई हैं। शुभा जब उनके कमरे में जाती है तो देखती है कि अम्मा बिस्तर पर बैठी खिड़की से बाहर ताक रही हैं। अरे अम्मा, आप अभी तक नहाने भी नहीं गए। चलिए उठिए, जल्दी से नहा लीजिए, नाश्ता ठंडा हो जाएगा। रुक्मिणी को उसके बाद बर्तन भी साफ करने हैं। मुझे और रमेश को 8:30 तक ऑफिस के लिए निकल जाना है। 8 बज चुके हैं, जल्दी करिए। परंतु 15 मिनट बाद भी अम्मा बिस्तर पर ही बैठी हैं। शुभा घबराने लगती है। अम्मा, क्या बात है, आप उठती क्यों नहीं? मुझे आज देर नहीं होनी चाहिए, आज मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है जापान से, कुछ खास लोग आ रहे हैं। अब चलिए भी, उठ जाइए। क्या तबीयत ठीक नहीं है? नहाकर नाश्ता कर लीजिए प्लीज। क्या मैं नाश्ते की प्लेट नहीं ले आऊं? जब अम्मा नहीं उठती हैं, तो शुभा उनका ध्यान पाने के लिए उनका कंधा पकड़ती हैं। अम्मा गुस्से से पलटती हैं और शुभा को घूर कर देखने लगती हैं। शुभा आखिरकार अम्मा को जबरदस्ती नहाने के लिए ले जाती है। अम्मा नाश्ते के लिए भी मना कर देती है। शुभा और रमेश को घर से निकलते हुए 9 बज जाते हैं, जबकि वे 8:30 बजे निकलना चाहते थे। शुक्र है रुक्मिणी अम्मा को नाश्ता देने के लिए घर पर ही रहेगी, पर अगर अम्मा मेरी बात नहीं सुनती तो काम करने वाली की बात क्यों सुनेगी? कल अम्मा मुझे ऐसे घूर रही थी जैसे कि मैं कोई अजनबी हूँ। फिर उन्होंने पूछा, तुम कौन हो? अम्मा को क्या हो गया है? अम्मा हमसे नाराज क्यों हैं? शुभा और रमेश चिंतित हैं। वे अम्मा को डॉक्टर के पास ले जाते हैं। डॉक्टर अम्मा से कुछ सवाल पूछते हैं और कुछ जांच करते हैं। फिर डॉक्टर शुभा और रमेश को बुलाते हैं। आपकी माँ को डिमेंशिया है, जिसका कारण शायद अल्जाइमर डिजीज़ है। यह बीमारी लाइलाज है और उनकी हालत साल दर साल बिगड़ती जाएगी, परंतु शायद इस दवाई से डिमेंशिया के लक्षणों में कुछ आराम हो। ओहो, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? आपको उनकी समस्याएं समझनी होंगी, उनसे बोलने का और उनकी मदद करने का तरीका बदलना होगा। इन पुस्तकों को पढ़ें। डॉक्टर से मिलने के बाद शुभा और रमेश डिमेंशिया का अम्मा पर क्या असर होता होगा इसके बारे में सोचते हैं। मैं हमेशा हर बात इतनी लंबी करके उनको समझाती थी, मैं हमेशा उनसे जल्दी करने को बोलती थी, इन सब से तो उनकी परेशानी और बढ़ती होगी। जब वे मुझसे पूछती थी तुम कौन हो, तो मुझे बहुत बुरा लगता था। मुझे मालूम नहीं था कि उन्हें डिमेंशिया है।
हमें उनसे बात करने का तरीका बदलना होगा और मदद करते समय भी उनकी दिक्कतों का ख्याल रखना होगा। अब शुभा जानती है कि अम्मा को नहाने का काम कठिन लगता है और अम्मा उसकी तैयारी खुद नहीं कर पाएंगी। अम्मा अब हर काम धीरे धीरे करती हैं और उनको हर काम के लिए ज़्यादा समय चाहिए, इसलिए शुभा पहले स्नान करने का सब सामान इकट्ठा करती है, बाल्टी और उसमें सही तापमान का गर्म पानी, तौलिए, वस्त्र। शुभा अम्मा से सरल व स्नेहपूर्ण तरीके से बात करती है। गुड मॉर्निंग अम्मा, चलिए नहाने के लिए चलें। शुभा हमेशा अम्मा के सामने आकर ही बात करती है। वह शांत रहती है और सरल व छोटे वाक्यों का इस्तेमाल करती है। वह सिर्फ ज़रूरी सवाल ही पूछती है, बेकार के प्रश्न नहीं पूछती। एक बार में एक ही काम करने को कहती है। अब शुभा लंबी चौड़ी तरह से कोई बात नहीं समझाती। वह जानती है कि अम्मा ज़्यादा बातें सुनती है तो और हड़बड़ा जाती हैं। शुभा अम्मा को बाथरूम ले जाती है। जब जब अम्मा को ज़रूरत होती है तब तब शुभा अम्मा की मदद करती है। जैसे कुछ दिन अम्मा अपने दांत खुद ब्रश कर पाती हैं, परंतु कुछ दिन अम्मा ब्रश को ऐसे देखती हैं जैसे कि उन्होंने ब्रश पहले कभी देखा ही नहीं है। तब शुभा उन्हें टूथपेस्ट की ट्यूब पकड़ाती हैं। अगर अम्मा तब भी ब्रश पर पेस्ट नहीं लगा पाती तो शुभा अम्मा के लिए ब्रश पर पेस्ट लगा देती हैं। मदद करते समय शुभा छोटे व सरल वाक्यों का इस्तेमाल करती है। शुभा अम्मा को नहाने में मदद करती है। अभी अम्मा खुद नहा पाती हैं पर बाल शैम्पू करने में उन्हें मदद चाहिए। अम्मा आंखें बंद करिए। अम्मा कभी कभी साड़ी पहनना चाहती हैं पर वह साड़ी खुद नहीं पहन सकती, इसलिए शुभा साड़ी की चुन्नटें बनाकर उनके पेटीकोट में डाल देती हैं। अम्मा कोई भी काम जितना कर सकती हैं शुभा उन्हें करने देती हैं। जब अम्मा परेशान होने लगती हैं या थकी हुई महसूस होती हैं तब शुभा उनकी मदद करती हैं। अम्मा के नहाने के बाद शुभा उन्हें नाश्ते के लिए ले जाती है। अम्मा चलिए नाश्ता करें, आज मैंने आलू के पराठे बनाए हैं। अम्मा मुस्कुराती हैं। कुछ दिन अम्मा खुद पराठा और दही परोस पाती हैं, कुछ दिन शुभा उनकी प्लेट में खाना परोसती हैं। कितनी मदद चाहिए यह दिन ब दिन बदलता है, पर औसतन मदद की मात्रा बढ़ रही है। शुभा और रमेश अब ज़्यादातर समय पर ऑफिस के लिए निकल पाते हैं। अम्मा भी ज़्यादा शांत रहती हैं। शुक्र है अब हम अम्मा की समस्या को समझते हैं। बोलने के तरीके को थोड़ा सा ही बदलने से कितना फर्क पड़ गया है। अम्मा एक पुराना फिल्मी गाना गा रही थी, बहुत अच्छा गाती हैं। शुभा और रमेश जानते हैं कि अम्मा की बीमारी ठीक नहीं हो सकती, अम्मा की हालत बिगड़ती जाएगी और उनको अधिक देखभाल की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आज अपने मैनेजर से बात करूंगी, पूछूंगी क्या मैं घर से काम कर सकती हूं। मैं सोच रहा हूं नौकरी छोड़ के अपना बिजनेस शुरू करूं, फिर मैं अम्मा के साथ ज़्यादा समय बिता पाऊंगा। कई लोग सोचते हैं कि डिमेंशिया का कोई इलाज नहीं है, इसलिए हम मरीजों के लिए कुछ नहीं कर सकते, पर अगर हम सीख पाएं कि मरीजों से कैसे बात करें और उनकी मदद कैसे करें तब मरीज़ भी ज़्यादा शांत और खुश रहेंगे और परिवार के सदस्य भी खुश रहेंगे।